सवाल उठाया जा रहा है कि भाई धनंजय सिंह में आप क्या कर रहे हैं? आप तमाम आपके स्वजातीय शरीफ का अमली जामा पहन करके जिनको आप घुमा रहे हैं, उनके बारे में क्या कह रहे हैं? वही लोग बालू का ठेका पर कब्जा कर लिए हैं, वही लोग सड़क पर कब्जा कर लिए हैं, वही लोग माइंस पर कब्जा कर लिए हैं। तो ये सवाल उठना लाजमी है और सवाल तो मुख्यमंत्री से पूछा ही जा रहा है। मुख्यमंत्री को इसका बखूबी जवाब देना चाहिए।